हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल में देसी अखाड़ा, जिसमें हम आपको देसी वर्कआउट विद अखाड़ा, कुछ ऐसे वर्कआउट जो हम आप अपने घर पर ही कर सकते हैं। जो लोग जिम नहीं जा सकते, जो फीस अफोर्ड नहीं कर सकते, वो अपना घर पर ही रहकर अपने आप को फिट रख सकते हैं। सो आज हम लोग जो एक्सरसाइज करेंगे वो एक्सरसाइज करेंगे ट्रक टायर के साथ, कि ट्रक टायर के साथ भी हम अपने आप को कैसे फिट रख सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट वर्कआउट।